Hello friends, I am Pradeep Singh and now let's meet with the Mayank Dixit. Now, as a Mayank, I know you have done outstanding performance in the GATE 2019. Now, and you are going to secure around 78 marks, right? Yes. Now, then can you tell me what was your strategy behind that and how you have prepared for the GATE 2019 and just share your experience with the audience and the students who will get benefited in the near future. So I started my preparation in around July. I started my preparation for GATE, and as I was a final year student in my college, so it was pretty hard for me to like manage both my college and my preparation. So my senior suggested me that you should opt for some coaching, and they only suggested me that you should opt for short term courses or online classroom of EII. So I took their advice and I joined short term courses, and I'm pretty sure that they were right, because my experience was pretty good, because it was like any doubt I was having, it was cleared like in a very short interval of time. अगर मैं खुद से प्रिपेयर कर रहा होता तो शायद नहीं होता, वो डाउट का डाउट रहता तो yes. नहीं होगा. And obviously during preparation many of the students are going to face the problems that how they will ask their doubts, and as Mayank has said that he has cleared all doubts from the faculties, concerned faculties of the subjects. Okay, now the second question I want to ask from the student side, that during preparation how many times you have taken and when you have started your preparation? Sir, I started my preparation around July, and I completed my syllabus around November end only. How many times? So till November I completed, there are 10 or 11 subjects in GATE Chemical, 10 to be precise. So six are the subjects that are bigger, like they have more concepts and more knowledge. So I completed these subject like 2 or 3 times, and then after November, like there are small subjects as well, like chemical technology, you have to grasp and learn more. So after November I started focusing on those subjects as well. Aisa nahi tha ki November se pehle maine un pe focus nahi kiya. उससे पहले मैं मेजर सब्जेक्ट्स पर फोकस कर रहा था, उसके बाद मैंने सारे सब्जेक्ट्स को साथ लेकर चला, और मिनिमम 2-3 बार रिवीजन होना ही चाहिए गेट केमिकल के लिए तो, और मैथमेटिक्स और एप्टीट्यूड भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, तो उसके लिए भी लास्ट एक महीना तो तुम्हें, मतलब ऐसा नहीं है कि तुम पहले अगर नहीं कर रहे तो लास्ट एक महीना तुम्हें करना ही करना है. और बच्चों मैं आपसे एक चीज शेयर करना चाहता हूँ कि जैसा कि मैं जब से हमारे साथ एसोसिएट हुए और तब से वो मेरे साथ इंटरेक्शन में रहे, और सबसे बड़ी बात मैं आपसे ये करना चाहूंगा कि जो भी आपके साथ कंसर्न फैकल्टीज है, तो क्लासरूम के बाद भी फैकल्टीज का बहुत बड़ा रोल होता है, और जैसा कि मैं जानता हूं मैंको, ही वाज ऑलरेडी इन कंटिन्यूस इंटरेक्शन विद अस, ओके, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. और जैसा कि मैं जानता हूं ही वाज वेरी लेबोरियस स्टूडेंट, एंड जितना भी कहा गया उसको अकॉर्डिंग उन्होंने किया, दैट वाज वेरी इंपॉर्टेंट. और आपके अकॉर्डिंग अभी आप कैसा फील कर रहे हो? सर अभी तो अच्छा ही फील हो रहा है. ऑब्वियसली ये अच्छा फील होना चाहिए, क्योंकि आपने ऑब्वियसली जैसा कहा गया या अपने अपने सेल्फ, बिकॉज दोनों चीजें इम्पोर्टेंट होती हैं ड्यूरिंग प्रिपरेशन. एक तो फैकल्टी का रोल क्या है और गाइडेंस क्या है, और इससे बड़ा भी इम्पोर्टेंट है सेल्फ मोटिवेशन जो आपने दिखाया कि, और आई पर्सनली अप्रिसिएट योर परफॉर्मेंस वट एवर यू हैव डन, बिकॉज केवल फैकल्टीज के ही करने से सब कुछ नहीं होता है, आपका भी रोल बहुत बड़ा है, और इसको मैं कभी भी डिनाई नहीं कर सकता हूँ. और हम लोग पूरी आई टीम आपके बेटर फ्यूचर के लिए हमेशा आपके लिए हम प्रे करेंगे, और आप और भी अच्छे सक्सेस को गेन करें, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस, बिकॉज आप यहां से निकलोगे दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस, और आप कहीं अच्छा जाओगे तो हमारा नाम होगा, यही हमें चाहिए, और नथिंग इंपॉर्टेंट मोर देन दिस फॉर अस. ओके, एंड फाइनली आई वॉन्ट टू आस्क द लास्ट क्वेश्चन, दैट हाउ वॉज योर एक्सपीरियंस विद द EII एंड EII मैनेजमेंट? सर बहुत अच्छा था, बहुत सपोर्टिंग थे, और मैंने टेस्ट सीरीज जब दिया तो मेरे को शुरू में अच्छा नहीं लगा, तो मोटिवेट भी साथ साथ करते रहे, तो ऑल इन ऑल एक, मतलब मैं उनका रेगुलर नहीं था, मतलब शॉर्ट टर्म कोर्स ऑफ किया था, फिर भी मेरे को बहुत अच्छा टाइम दिया, और हर पॉइंट पे मेरे साथ रहे और मुझे मोटिवेट किया, और
मतलब हर पॉइंट पे मेरी हेल्प की बहुत अच्छे से। और जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे डायरेक्टर सर जो है काफी बच्चों से फेमिलियर होते हैं, राजेश सर, तो उनके लिए आप क्या बोलेंगे? सर वो तो मतलब बहुत ही मतलब डायरेक्टर है और फिर भी एक एक बच्चे से बात, मतलब इतना अच्छे से वो एक एक बच्चे को सपोर्ट करते हैं, तो बहुत बड़ी मतलब चीज है। ओके, जस्ट एज अ लास्ट आई एम गोइंग टू इनवाइट द राजेश सर फॉर डायरेक्टर ऑफ यूआई फॉर गिविंग द सम मेमोरेबल प्रेजेंटेशन प्रेजेंट टू द Congratulations.